गाइज आज सुबह हम सबके फ़ोन पे कुछ इस तरह का एक मैसेज आया जिसको देख के हम सब लोग थोड़े डर गए कि भैया ये क्या हो गया, अब सरकार ने क्या कर दिया, ये चीज़ क्या है। काफ़ी लोगों ने मुझसे भी आके पूछा कि भाई हो क्या रहा है। एक्चुअली ये मैसेज इसलिए आया है कि ये एक अलर्ट सिस्टम है जो गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया है सरकार द्वारा। अगर कोई आपदा भविष्य में आती है, जैसे कि अर्थक्वेक हो गया, सुनामी हो गई, तो गवर्नमेंट वक्त रहते हुए आपको अलर्ट कर सकती है और आपको बता सकती है कि आप सेफली उस चीज़ से बच सकते हैं। सो इसको कुछ नहीं करना है, इग्नोर करना है, कोई दिक्कत नहीं। ये सिर्फ एक टेस्ट था। थैंक यू।